डिग्री खत्म करने के बाद सब दोस्त सिर्फ नाम के वास्ते दोस्त बन गए थे। हर कोई अपने अपने पर्सनल लाइफ के सेटलमेंट में बिजी था। लेकिन संदीप को सिर्फ उसकी चिंता लगी थी। उसकी सबसे बड़ी चिंता यह थी कि वह कैसी है। कॉलेज में रहते वक्त भी वो उसी की चिंता में रहता था। आज 2 साल बाद भी वही हाल था। उसने एक चिट्ठी भी लिखी थी, लेकिन जब वो उसके पास गया तो उसके गले से आवाज ही नहीं निकली। वो खामोशी आज भी उसे काटती है। आज वो एक बड़ी कंपनी में मैनेजर है, लेकिन उसका दिल आज भी उसी कॉलेज कैंटीन के कोने में अटका हुआ है। क्या वो कभी उसे दोबारा मिल पाएगा?